सुंदरवन के जंगल में खुशियां मनाई जा रही थीं। बहुत दिनों बाद शेरनी ने एक पुत्र को जन्म दिया था। राजा के घर पुत्र होने की खुशी में तरह तरह के पकवान और भव्य सजावट के साथ एक विशेष उत्सव में पूरा जंगल खुशियों में झूम रहा था। आज मैं रुकने वाला नहीं। सालों बाद महाराज के घर राजकुमार का जन्म हुआ है। आज तो खूब सारी मिठाइयाँ खाऊंगा। हाँ, खुशी की दावत भला कौन छोड़ने वाला। मैं तुमसे कम थोड़ी ना हूँ। तभी अचानक पूरा जंगल गोलियों की गड़गड़ाहट से गूंज उठी। जानवर समझ ही नहीं पाए कि एकाएक उन पर गोलियां कैसे बरसने लगीं। वह जान बचाने के लिए इधर उधर भागने लगे। शेर ने देखा थोड़ी दूर पर कुछ शिकारी उन सब पर गोलियां बरसा रहे हैं। शेर और शेरनी अपनी प्रजा को इस तरह बेमौत मरते कैसे देख सकते थे। अपनी प्रजा की रक्षा के लिए वह अपने प्राणों का मोह त्याग कर शिकारियों से भीड़ गए। वह शिकारियों से तब तक सामना करते रहे जब तक उनके शरीर उनके बंदूकों से निकलने वाली गोलियां से छलनी छलनी नहीं हो गए। थोड़ी ही देर में जंगल बिल्कुल खंडहर सा वीरान हो गया। हर तरफ जानवरों की लाशें गिरी पड़ी मिली। उनमें कुछ जानवर तो भागकर अपनी जान बचाने में सफल हुए और कुछ मारे गए। शेर और शेरनी के वीर गति प्राप्त होने पर उनका पुत्र शावक अनाथ हो गया। कुछ जानवरों ने तो उसे मनहूस कहना शुरू कर दिया। तू कैसा पुत्र जन्म लिया है रे? पैदा होते ही अपने माँ बाप को खा गया। और हमने तेरा क्या बिगाड़ा था जो हमसे हमारे राजा को छीन लिया? इस मनहूस को तो पैदा ही नहीं होना चाहिए था। पैदा होते ही जंगल की सारी खुशियां निकल गया। अरे ये क्या कर रहे हो तुम सब? इसमें इस नन्हे से बालक का क्या दोष जो इसे इतना कोसे जा रहे हो? होनी को भला यह कैसे टाल सकता है? इस बेचारे को तो यह भी खबर नहीं कि इसके माता पिता इस दुनिया से जा चुके हैं। इसे सहारा देने के बजाय उल्टा इस पर बरस रहे हो। यह मत भूलो कि यह हमारे राजा का पुत्र है और राजा का पुत्र हमारे लिए राजा ही होता है। यह मनहूस बालक और हमारा राजा? ऐसा संभव नहीं है। मैं तो कहता हूँ इसे इस जंगल से भगा देना चाहिए। ये मनहूस यहाँ रहेगा तो ना जाने और कितनी जाने लेगा। हाँ, इसे भगाना चाहिए। ठहरो, कोई भी इसे हाथ नहीं लगाएगा। ये अनाथ नहीं है। अब से ये मेरे संरक्षण में रहेगा। मैं इसे भी अपने बेटे जैसा पाल पोस कर बड़ा करूंगा और आज से यह हमारा दूसरा पुत्र होगा। इतना बोल सियार ने सावक को अपने घर ले गया। सियारिन भी नन्हे सावक को अपने बेटे के रूप में पाकर बहुत खुश हुई। उसने अपने बच्चों के साथ सावक को भी उसी लाड़ प्यार से पालने का निश्चय किया। सावक सियारिन का दूध पीकर बड़ा होने लगा। वह भले ही शेर का बच्चा था, पर सियारों के बीच रहकर सियारों के समान ही व्यवहार करता। जंगल में किसी बड़े जानवर को देखकर सियारों के साथ वो भी डर कर भाग जाता। जंगल के सभी जानवर उसके इस आचरण को देखकर सभी उसका मजाक बनाते। समय बीतते हैं। अब शेर का बच्चा पूरी तरह से बड़ा हो जाता है। भाई, सुना है जंगल के पूर्वी दिशा में किसी दूसरे जंगल से बहुत सारी बकरियां आई हैं। चलो आज उनका शिकार करते हैं। भाई, अपना इलाका छोड़कर दूसरे इलाके में जाना ठीक नहीं है। कहीं कोई खतरनाक जानवर आ गया तो वहां हम कैसे छिपेंगे? अरे ऐसा कुछ नहीं है। अगर वहां खतरनाक जानवर होते तो उधर बकरी क्यों आती? फिर भी अगर ऐसा कुछ दिखा तो हम लोग वहीं से वापस भाग लेंगे। ठीक है, पर हमें हमेशा सावधान रहना होगा। अनजान जगह पर हमला कहीं से भी हो सकता है। ऐसा बोल सियार और शेर के बच्चे पूर्व दिशा की ओर निकलते हैं। वहां पहुंचते ही उन्हें 2 सियार दिखे। सियार को देख, ये तो हमारे ही प्रजाति के सियार हैं। चलो इनसे दोस्ती करते हैं। हाँ, हो सकता है इनसे हमें शिकार पकड़ने में मदद मिल जाए। दोस्त, मैं भी इसी जंगल का वासी हूँ और तुम्हारे इलाके में पहली बार आया हूँ। क्या तुम मुझसे दोस्ती करोगे? सियार पीछे पलटता है तो सामने शेर को देख उसके होश उड़ जाते हैं और वह भागना चालू कर देता है। शेर भागो, शेर भागो भागो, शेर भागो भागो, शेर। सियार को ऐसे डर के भागते देख शेर के बच्चे को बहुत आश्चर्य होता है और घर आकर अपने सियारिन माँ को सारी बात बताता है। बेटा, उस सियार का तुमसे डर के भागना, इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं है। वास्तव में तू एक शेर का ही बेटा है। तेरे जन्म के बाद जंगल में खुशियां मनाई जा रही थीं। उसी समय शिकारियों के द्वारा हुए अचानक हमलों में हम जंगल वासियों की रक्षा के लिए लड़ाई लड़ते लड़ते तेरे माता पिता वीरगति को प्राप्त हो गए। तेरे माता पिता के शहीद होने के बाद मैंने तुझे अपने बेटे की तरह पाला और अपना दूध पिलाया। हमारे बीच रहकर तू खुद को एक सियार और मुझे अपनी माँ मानने लगा।
माँ, मेरा जन्म भले ही शेर के कुल में हुआ हो, परंतु माँ का प्यार मुझे तुम्ही ने दिया है। तुम्हारे ही गोद में मैं बड़ा हुआ। जब से मेरी आंखें खुली, माँ के रूप में मुझे तुम ही दिखी। जन्म देने वाली माँ को मैं नहीं जानता, इतना जानता हूँ जो मेरे सामने है वही मेरी माँ है। अभी शेर का बच्चा अपने माँ से बात कर ही रहा था, तब तक जंगल में भगदड़ मच गई और गोलियां चलने लगी। शिकारी आ गए, भागो भागो। शिकारी आ गए, भागो भागो। शिकारी का नाम सुनते ही सभी भागने लगे। साथ में डर के मारे शेर का बच्चा भी भागने लगा। भागते भागते उसे प्यास लगी। एक तालाब के किनारे पहुंचकर जैसे ही वह पानी पीने लगा, अचानक उसकी निगाह पानी में पड़ रही अपनी परछाई पर पड़ी। परछाई देखते ही उसे एक बहादुर शेर का बेटा होने का याद आता है और उसे अपने अंदर एक शक्ति के संचार होने का एहसास होता है। मैं एक शेर होते हुए भी अब तक सियारों जैसे डरते आ रहा था। इसका मुझे बहुत पश्चाताप हो रहा है। यही मौका है अपने माता पिता के दुश्मनों से बदला लेने का। बदले की आग में जलता शेर पूरी शक्ति के साथ शिकारियों पर आक्रमण कर दिया। शिकारी इस हमले के लिए तैयार नहीं थे। बहादुर शेर को सामने देख उनके तो होश ही उड़ गए। देखते ही देखते शेर ने शिकारियों को मौत के घाट उतार दिया। आज उन शिकारियों को मारकर उसने अपने माता पिता के खून का बदला ले लिया। जंगल के सभी जानवरों ने बहादुर शेर को सिर आंखों पर बिठाया और एक ही स्वर में सभी ने उसे अपना राजा घोषित कर दिया।